ये है सामने स्वराज 855 FE 5 स्टार रेटिंग है इस ट्रैक्टर की। 3 सिलेंडर इसमें मिल जाते हैं। और HP कैटेगरी की बात की जाए तो 48 HP मिल जाती है इसमें। इंजन कैपेसिटी की बात करें तो 3478 सीसी का इसका इंजन रहता है। टॉर्क रहता है 205 Nm। इसका जो फ्यूल टैंक है वो 62 लीटर का मिल जाता है फ्यूल टैंक। और जो इसकी लंबाई है वो रहती है 3575 mm। लिफ्टिंग कैपेसिटी रहती है इसकी 2000 kg। पीछे आप देखें, आप 2000 kg तक का सामान इससे उठा सकते हैं। और इसका जो व्हील ड्राइव है वो 2WD रहेगा। बात करें इसकी प्राइस, इसकी कीमत की, तो वो रहती है लगभग 8,37,000 से 8,90,000 रुपये तक।